अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे। वेवर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल इस वक्त आप दोस्तों को अबलक मुंदरे दिखाए जा रहे हैं VIP माशाल्लाह। टोटल ये 22 दाने हैं। इनकी एज, इनका वेट, इनकी कीमत वगैरह पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ मैंने शेयर करनी है। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में। अभी सुबह का टाइम है, अभी हम चौराहे पे भेज रहे हैं। ये लड़का हमारा अकेला ले जाएगा, इधर ले यार, ये लड़का ले जाएगा चौराहे पे। ये मुंदरे में ये ख़ास तौर इनमें क्या खैसियत होती है ये भी आज आप दोस्तों के साथ मैं शेयर करता हूँ। मुंदरे का मास्टर मैं नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म अलहमदिल्ला। यहाँ पे आपको आला क्वालिटी के मुंदरे मिलेंगे, अबलग मिलेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह कक्के बिल्ले मिलेंगे और काजिले मिलेंगे माशाल्लाह, बहुते मिलेंगे आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मुनासिब दाम में। ज़रूर आप हमारे फार्म का विज़िट करें। मेरी आपसे यही बार बार रिक्वेस्ट होती है कि आप खुद हैं, जो दोस्त आ सकते हैं मोस्ट वेलकम। सो बिस्मिल्लाह, आप अपनी मर्ज़ी चॉइस करें, अपनी हैसियत के मुताबिक यहाँ से जानवर परचेज़ करें, वो भी मुनासिब दाम में अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपके पास फार्म के लिए गुंजाइश नहीं, आप अपनी हैसियत के मुताबिक रखें, 10 रखें, 5 रखें, 2 रखें, 1 रखें, अल्हम्दुलिल्लाह आप ख़ुद हमारे फार्म का विज़िट करें। जो दोस्त आ सकते हैं सो बिस्मिल्लाह। जो दोस्त दूसरी कंट्री में रह रहे हैं, समंदर पार रह रहे हैं, किसी मजबूरी के तहत शौक़ रखना चाहते हो, आ नहीं तो अल्हम्दुलिल्लाह आप परेशान ना हो। सिर्फ़ आप कॉल करें, आप जहाँ भी बैठे हैं, जहाँ खड़े हैं, सिर्फ आप कॉल करें। आपको जानवर दिखाना और आपके घर तक जानवर भेजना मेरा काम है। चीज़ वो मिलेगी आप दोस्तों को जो चीज़ दिखाई जाएगी। यहाँ पे ना जानवर में रद्द-बदल होगा, किसी किस्म का धोखा फ्रॉड नहीं होगा अल्हम्दुलिल्लाह। बिला तकल्लुफ बिला खौफ आप हमारे फार्म का विज़िट करें अल्हम्दुलिल्लाह। आपको रिस्पॉन्स मिलेगी, हर तरह की सहूलत मैसर होगी आपको नादर बलोच कोट फार्म पे। आज मेरी आप दोस्तों एक और भी रिक्वेस्ट है कि आप उन अनासर से बच्चे जो अनासर कमीशन खोर हैं, उन्होंने ऐसे खा मखा में 4 दीवारियाँ किराए पे ली हुई है। आपको ओरिजिनल कैमरा से दिखा रहा हूँ, ओरिजिनल चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह, ओरिजिनल चीज़ें ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ। जो एज बताऊँगा वो एज कन्फर्म होगी। मेरी बात को आपने रद्द नहीं करना है। नादर बलोच कोट फार्म हक सच में मबनी है, किसी किस्म का धोखा फ्रॉड नहीं होगा। तो आपको मैं कह रहा हूँ कि आप उन अनासर से बचे जो अनासर कमीशन खोर हैं, वीडियो अपलोड करते हैं तेरे जानवरों की, मेरे जानवरों की, इधर की उधर की, आपको वर्गलाते हैं, आपको सिर्फ कैल करते हैं। आप उन अनासर से बचें। आप डायरेक्ट मेरे फार्म का विज़िट करें अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे हर टाइम आपको 2200 फ़ी यानी कि 2200 जानवर 24 घंटे मेरे पास अवेलेबल होता है। हर नस्ल इस तरह लाटों के तहत लाटों के हिसाब से होती है अल्हम्दुलिल्लाह। सैकड़ों की तादाद में जानवर मिलेंगे। जब आप दूसरे आदमियों को लेकर आते हो मेरे फार्म पे, फिर कहते हो नादर बलोच आप फार्म से राइट करो, आप डायरेक्ट हैं मेरे फार्म पे, आप डायरेक्ट हैं। आपसे बार बार रिक्वेस्ट है कि आप कमीशन खोर आदमी से बचें। आपको जो मंडी सस्ती और अच्छी नजर है उस मंडी का विज़िट करें, आपकी मर्ज़ी। आप अपने इलाके की मंडी करें, आपकी मर्ज़ी। अगर मेरे फार्म का विज़िट करना चाहते हो, आपको चैलेंज है कि अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे फार्मों की निस्बत, दूसरी मंडियों की निस्बत और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की जितनी भी मंडी हैं, हर मंडी की निस्बत यहाँ पे आपको 2200 फ़ी जानवर सस्ता मिलेगा। मैं अलबत्ता आप दोस्तों को विज़िट कराता रहता हूँ जनूबी पंजाब, डेरा गाजी खान, राजनपुर की जितने भी अलबत्ता मंडी हैं, आपको वहाँ का विज़िट कराता रहता हूँ। मंडियों पे रेट वगैरह आप सुनते रहते हैं। मंडियों पे आप जाएंगी पर आपको जानवर मिलेंगे। मैं आपको ये नहीं कह रहा मेरे रेट से भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको मेरे रेट से भी नहीं मिलेंगे। आपको मेरा ये भी चैलेंज है मेरे दोस्तों, आप मंडियों का विज़िट करें, मैं आपको नहीं रोकता। जो मंडी आपको सस्ती और अच्छी नज़र आए उस मंडी का विज़िट करें और जो फार्म आपको हक सच पे नजर आए उस फार्म का विज़िट करें। जो लोगों ने ऐसे शोशे फैला रखे हैं कि मेरा फार्म है, मेरा फार्म है, और फार्म उसका हक बनता है जिसके पास जानवर है, जिसका कोई फार्म रजिस्ट्री फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह रजिस्ट्री फार्म भी है। यहाँ पे मेरा
कैटल फार्म भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको यहाँ पे कट्टे और बैल बछड़े भी मिलेंगे, दूध वाली गायें मिलेंगी, आपको भैंसें मिलेंगी, आपको आला क्वालिटी के मुंदरे मिलेंगे, वीआईपी मुंदरी भेड़ें मिलेंगी, टॉप क्वालिटी के आपको बकरे और बकरियाँ मिलेंगी अल्हम्दुलिल्लाह, और हर नस्ल हर वैरायटी मिलेगी और लाटों के हिसाब से मिलेगी। आपको पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर है, हर शहर की हर तरह की लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। अब अल्हम्दुलिल्लाह आपको यहाँ पे रहने के लिए, रिहाइश के लिए जगह मिलेगी और हर तरह की यहाँ पे सहूलत मैसर होगी। आप ज़रूर मेरे फार्म का डायरेक्ट विज़िट करें, डायरेक्ट है मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह आपको अच्छी क्वालिटी में मुनासिब दामों में जानवर मिलेंगे। ये सभी जानवर अपने को से पाकर टोटल ये 22 दाने हैं। और सबसे पहले मैं आपको इनकी एज शेयर करता हूँ। इनकी एज सुने आप, यानी कि 3.5 महीने से लेकर 5 महीने तक इनकी उम्र है। उम्र जो है, एज जो है वो 3.5 महीने से नॉर्मल जो है वो 3.5 महीने का है, जो बड़ा है वो 5 महीने वाला है। और ये देखिए माशाल्लाह ये आपको मिल रहे हैं किस तरह। अब दोस्त मेरी तरह मुतवज्जो जो आप दोस्तों के साथ मैं दाम शेयर करने लगा, वो भी इंतहाई मुनासिब दाम। टोटल ये 22 है। इनका लाइफ वेट 20, 22, 24, 25 kg। लाइफ जो वेट है 20, 22, 24, 25 kg और इससे भी बाहर है माशाल्लाह। तकरीबन जो मैं आपको वेट बता रहा हूँ इनमें से जो नॉर्मल से नॉर्मल है वो 22 kg का है, बड़े से बड़ा माशाल्लाह 30 kg तक है। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि 22 से लेकर 30, मैंने कहा 20 से लेकर आपको 25 kg के ये मुंदरे दिखाए जा रहे हैं, जिनकी एज 3.5 से लेकर 5 महीने है। और इनकी प्राइस जो है वो आप सुने, आप दांग रहे जाएंगे मेरी वीडियो देखने में और मेरी प्राइस सुनने में। प्राइस है 12,000 फी फुट के हिसाब से। आप 15 दिनों का बच्चा भी मंडियों से पूछेंगे, वो आपसे डिमांड करेंगे 18 से 20,000। आपको यानी कि कम व पेश मिले तो कम व पेश मिले, कम व पेश 12 से 14,000 में मिले। ये दिनों के नहीं है, ये महीनों की है। मैंने आपको कहा है कि 3.5 से लेकर 5 महीने तक इनकी एज है। लाइफ वेट 22, 23, 24, 25 kg इनका लाइफ वेट है। आपके सामने सुबह का टाइम है, अभी हमारा ये लड़का चराई पे ले जा रहा है। मुंदरे में ख़ास तौर ये खासियत है कि आप जहाँ पे भी रखेंगे वहाँ पे पलेंगे, जो चीज़ आप डालेंगे वो खाएंगे। और इस वक्त मैं आप दोस्तों से जा चाहूँगा इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी तो जल्द अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ हूँगा। इस वक्त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिए।